आज हमारे रेलवे ग्राउंड में जिम का क्रिकेट टूर्नामेंट है आपस में। और इसी के साथ देखते हैं क्या होता है। ये पूरी टीम आउट हुई यहाँ पर। तो यहाँ पर 60 रन से नहीं रेड वाली 60 रन से इस मुकाबले को जीत लिया है पंचवटी ब्लास्टर्स ने और उन्होंने फाइनल में प्रवेश कर लिया है। ये हमारी पहले फील्डिंग है। अभी अभी एम्पायर्स खाना खा रहे हैं तो थोड़ा लेट हो रहा है। अरे बॉल कहाँ बॉल? अबे यार मैंने शुरू बोला पूरे बॉल की डिब्बा दे देना। मैंने भाई साहब सुनो मेरी बात सुनो। सचिन भाई एनर्जी ड्रिंक लेते हुए एम्पायर्स आते हुए फाइनली मैच शुरू होते हुए। टाइम की कमी के कारण तो ये 15-15 ओवर का मैच होना है क्योंकि सर्दियों का मौसम है तो अंधेरा जल्दी हो जाएगा। ये वाइट बॉल पे स्टंपिंग और थोड़ा कंफ्यूजिंग वाला मामला चलता हुआ। और ये हमारी टीम के स्टार बॉलर सचिन कुमार, इनका नाम सचिन तेंदुलकर सर के नाम पे रखा गया है। इनके पापा बहुत बड़े सचिन जी के फैन थे, इनका नाम भी सचिन है। हमारे ऑलराउंडर हैं। और जिनकी पहली बॉल बहुत शानदार ओवर पूरा किया है। 7 ओवर पूरे होते हुए इसके साथ इस तरीके से हमें लग रहा है कि आप पूरे 20 ओवर समाप्त करके आएंगे। और वाइस कैप्टन आते हुए सचिन, आइए सर बैठिए। और ये सचिन भाई के लिए एक गाना डलने वाली है। और पहली बॉल बहुत ही शानदार चौका मनोज भाई के बल्ले से, बहुत ही शानदार चौका। इन्होंने दिखाया इनके बाजुओं में कितना दम है और बाकी सब पानी कम है। बेहतरीन 4 रन सॉरी, बहुत बढ़िया। एक और मतलब दर्शक कूद के चिल्ला के यही कह रहे हैं। बस भैया हमारी टीम मैच जीत चुकी है। मोबाइल प्राप्त करें, बाद में किसी की कोई जिम्मेदारी नहीं है। कल फाइनल खेलेंगे हम लोग। और ऐसा गाना बजा दीजिए भूपेन भैया को दुखना हो थोड़ा सा।